मैडम इधर दो। आपके जैसे बहुत आते जो वर्दी का गलत फायदा उठाते, फ्री में कुछ नहीं मिलता। ये आर्मी वाली छुट्टियों में अपने घर जा रही होती है तो सोचती हैं कि घर के लिए कुछ फल ले लेती हूँ, जिसके बाद ये 1 दर्जन केले और 2 नारियल पैक करवा लेती है। फिर दुकानदार 200 रुपए मांगने लगता है। लड़की अपना जेब चेक करती है और बोलती है, भैया लगता है मेरा पर्स कहीं गिर गया, मेरा घर पास में ही है तो मैं आपको शाम को पैसे दे दूंगी। मैडम मैं जानता हूँ आपके जैसे लोग वर्दी का गलत फायदा उठा के फ्री का लूटते हैं। आर्मी वाली सामान रख के चल देती है। तभी पास खड़ी लड़की आर्मी वाली को रोक लेती है और कुछ ऐसा करती है। लेकिन उससे पहले जो भी हमारे देश के जवानों को दिल से पसंद करता है, सिर्फ वही इस वीडियो को लाइक करके फॉलो करेगा। और कमेंट में सभी लोग लव इंडियन आर्मी जरूर लिखना। आप हमारे देश की रक्षा करते हो और ये लड़की इस आर्मी वाली के फ्रूट के पैसे दे देती है।